तो दोस्तों एक लेटेस्ट अपडेट है। रिक्रूटमेंट ऑफ नॉन टीचिंग पोस्ट इन ऑल इंडिया काउंसिल टेक्निकल एजुकेशन। शेड्यूल ऑफ टाइपिंग, जो आपका टाइपिंग है, टाइपिंग स्किल टेस्ट फ्रॉम द लोअर डिवीजन क्लर्क एंड डेटा एंट्री ऑपरेटर ग्रेड थर्ड एंड ऑल इंडिया काउंसिल of technical education. The candidate who have applied online the post of LDC for All India Council Technical Education Recruitment 2023 are hereby informed that the examination conducted by National Testing Agency NTA ने कंडक्ट किया था 1 से 2 अगस्त 2023। द रिजल्ट ऑफ द रिटन एग्जामिनेशन CBT मोड जो है 25 अगस्त को अनाउंस हुआ था। The typing and skill of the above maintained post will be conducted for schedule maintain the table LDC और डेटा एंट्री ऑपरेटर 18 से 19 सितंबर 2023 है। द कैंडिडेट में प्लीज़ दैट इन्फॉर्म अबाउट द सिटी सेंटर टाइपिंग फॉर द पोस्ट ऑफ लोअर डिवीज़न क्लर्क विल बी डिस्प्ले ऑन द वेबसाइट। आप उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर देख सकते हो। इंडियो द कोर्स ऑफ कैंडिडेट विल ऑल्सो इन्फॉर्म थ्रू द ईमेल के द्वारा आपको इन्फॉर्म भी किया जाएगा। NTA फॉर द लेटेस्ट अपडेट अबाउट एग्जामिनेशन कैंडिडेट NTA हेल्पलाइन नंबर भी दिया हुआ है। क्लियर? तो ये लेटेस्ट अपडेट थी। बाकी और कोई डाउट होगा तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।